ये क्या है? क्या है बे? ए, हेलमेट कहाँ है तेरा? नहीं है। क्या बोला तूने? और लाइसेंस दिखा चल। क्या होता हुआ? बेटा चालान कटेगा तेरा। चालान कटेगा? आओ हाँ काट दो, पर जल्दी काटो, मेरे को जाना है। रुक, तेरा ऑनलाइन चालान काटता हूँ। इसकी माँ का भोला चेहरा। 7,000 रुपये। आओ भेज देना चालान ऑनलाइन। ले भाई, ये तेरी गाड़ी। तेरे पेट्रोल डलवाया था कि नहीं डलवाया था? अरे पूरे 200 रुपए का डलवाया मेरे बाप, 200 रुपए का। गिरा होया बंदा जमा नीच बल्ली